Dear students, I am going to describe you the next topic of nationalism in Europe. Yesterday we discussed about the Greek War of Independence and the role of Giuseppe Magni in Italy. Now come the topic 3.1, the romantic imagination and national feeling. The romantic imagination means the imagination of the people on the basis of his feeling. Okay, so in this topic we will discuss about how the feeling of nationalism were emerged among the people by their heart, by their different types of cultural things. Okay, so let's begin. The development of nationalism did not come about only through wars and territorial expansion. Culture played an important role in creating the idea of the nation. Art and poetry, stories and music helped express and shape nationalist feelings. Samajhiyega is baat ko. Not only the wars, not only the science and not only the things which directly have an impact on the people, but the things which are not to be seen, like the feelings, the music, the stories, the culture, the folklore and the different types of things which can create an impact on the people's mind, played a lot of role to create the feeling of the nationalism. Okay, so here you write the question. The question is of the 5 marks. Describe the role of culture in creating the feeling of nationalism. Describe the role of culture in creating the feeling of nationalism. Answer will start from here. The role of culture. First point aega, the role of culture. Okay. So, let us look at the Romanticism, a cultural movement which sought to develop a particular form of nationalist sentiment. Romantic artists and poets generally criticized the glorification of reason and science and focused instead on emotion, intuition and mystical feelings. Okay, their effort was to create a sense of shared collective heritage, a common cultural past as the basis of a nation. Means the romantic artists, the poets gave emphasis on the people's emotion, their internal feelings, their mystical feelings, to create the feeling of nationalism. For example, in India also, at the time of national movement, people tried to unite the people through the different types of poems, different types of songs, jaise ki Vande Mataram, Jan Gana Mana, ye sab nationalist songs ne, nationalist पोएम्स ने लोगों को जोड़ने का काम भारत में भी किया था. प्लस एक नेशनल फ्लैग इंडिया में बनाया गया था, उसने भी भारत के लोगों को जोड़ने का काम किया था. तो सिमिलर वे में इन यूरोपियन कंट्रीज आल्सो द आर्टिस्ट ऑफ द यूरोप डिफरेंट यूरोपियन कंट्रीज ट्राइड टू यूनाइट द पीपल थ्रू देयर इमोशन एंड थ्रू देयर फीलिंग्स. One of them was a German philosopher, Johann Gottfried Herder, claimed that true German culture was to be discovered among the common people, Das Volk. Das Volk is a German phrase, जिसका मतलब होता है common people. It was through only folk songs, folk poetry and folk dances that the true spirit of the nation was popularized. John Gottfried Herder gave emphasis on the importance of the culture. He said that we must give a lot of importance to the folk songs, folk poetry and folk dances so that people can get the feeling of unity. Kyunki simple si baat hai, log apne area ki language se, apne area ke dances se, apne area ke literature se jyada inspire hote hain. So collecting and recording these forms of folk culture was essential to the project of nation building. So, under the side heading of culture,
यू विल ऑल्सो राइट द पॉइंट ऑफ दिस जर्मन फिलोसोफर जॉन गॉटफ्रीड हर्डर हु प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन जर्मनी टू क्रिएट द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म. अदर पीपल वी आर इन्वॉल्व इन दिस एक्टिविटी वॉज द ग्रिम ब्रदर्स दे ऑल्सो प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ओके इन दिस फीलिंग ऑफ रोमेंटिसिज्म द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एम्फेसिस वॉज गिवन ऑन वर्नाकुलर लैंग्वेज. वर्नाकुलर लैंग्वेज मीन्स द लोकल लैंग्वेज, द लोकल लैंग्वेज विच वी आर स्पोकन बाय द लोकल पीपल ऑफ दैट एरिया. सो द एम्फेसिस ऑन वर्नाकुलर लैंग्वेज एंड द कलेक्शन ऑफ लोकल फोकलोर वॉज नॉट जस्ट टू रिकवर एन एनिशियंट नेशनल स्पिरिट बट ऑल्सो टू कैरी द मॉडर्न नेशनलिस्ट मैसेज टू लार्ज ऑडियंस हु वी आर मोस्टली लिटरेट. So, because in that time in the European countries, the people were literate. So, through the vernacular language, effort were taken to get the people united. लोगों को कहा गया कि अपनी vernacular language में वो आपस में बातचीत करें, vernacular language में literature लिखें ताकि लोग एक दूसरे से जुड़ सकें. This was especially so in the case of Poland, which was partitioned by the great powers in the 18th century, Russia, Prussia and Austria. Even though Poland no longer existed in an independent territory, but national feelings were kept alive through music and language. Karol Krupinski, for example, celebrated the national struggle through his operas and music, turning folk dances like the Polonaise and मजरूका इंटू नेशनलिस्ट सिंबल्स. अब समझिए इस बात को, इन्हें पोलैंड का एग्जाम्पल दिया है कि पोलैंड वॉज डिवाइडेड एट इन द एंड ऑफ द 18th सेंचुरी बाई द रशिया प्रशा विच वॉज द लार्जेस्ट पार्ट ऑफ प्रेजेंट जर्मनी एंड ऑस्ट्रिया. पोलैंड को उन्हें डिवाइड कर दिया था और आपस में बांट लिया था अलग अलग एरियाज को. बट द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म, द फीलिंग ऑफ यूनिटी, द फीलिंग ऑफ अ नेशन स्टेट वेयर अमंग द पोलिश पीपल, दे कैप्ट लाइव दिस फीलिंग्स थ्रू म्यूजिक एंड लैंग्वेज. कारोल कार्पेंस्की प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू स्प्रेड द फीलिंग ऑफ द नेशनलिज्म अमंग पीपल थ्रू ओपेराज एंड म्यूजिक एंड डांस एंड अदर प्लेज एंड ड्रामाज. So his role was very important in the Poland. Language also played a very important role to create the feeling of nationalism. So a second point aap likhenge culture ke baad the role of vernacular language aur third point yahan aayega the role of language. Okay, language too played an important role in developing nationalist sentiment. After Russian occupation the Polish language was forced out of schools and the Russian language was imposed everywhere. Samajhiye is baat ko. When the Poland came under the Russian control, the people were forced to leave the Polish language and they had to adopt the Russian language in their daily speaking. Okay, so it was very hard for the Polish people to leave their own mother tongue and to adopt a foreign language. So the use of Polish language became the great weapon for the people to unite them. ठीक है, Polish language का use करना, Polish language को लोगों द्वारा अपने दैनिक कार्यों में प्रयोग करना, इसके लिए लोगों को प्रेरित किया गया, inspire किया गया that they should not have any affection and they should not speak the other foreign language. They must speak their own mother tongue, the Polish language. So the use of Polish came to be seen as a symbol of struggle against Russian dominance. तो language ने भी बहुत बड़ा role किया Poland में लोगों को unite करने में, nationalist feeling लाने में. So under this topic we discussed about culture. Okay, we saw about the role of culture, mainly poetry, stories and music, role of
John Gottfried we discussed, and under the point of vernacular language we saw the role of Karol Kaspersky in Poland, and third point was the language. Okay, so all these points will come under the answer of the role of culture. Okay, aap ye acche se yaad rakhenge. Now come the 3.2, hunger, hardship and popular revolt. अब समझिए इस बात को. हंगर, भूख, हार्डशिप मतलब कड़ा दौर, बहुत कठिन समय, और पॉपुलर रिवोल्ट. ये एक कॉमन फैक्ट है कि व्हेन द पीपल वेयर अप्रेस्ड इन अ लार्जर स्केल, जब लोगों को बहुत दबाया जाता है, बहुत परेशान किया जाता है, तो वो रिवोल्ट करने लगते हैं. ठीक है, तो 1830s का टाइम यूरोप में ऐसा ही था. 1830s वेयर द ईयर्स ऑफ ग्रेट इकोनॉमिक हार्डशिप इन यूरोप. The first half of the 19th century saw an enormous increase in population all over Europe. अब आप समझिएगा कि what were the reasons of this hunger, hardship and popular revolts in the time of 1830. First reason था increase in population. The population of all over the Europe were continuously increasing. This continuously increased population gave the rise in the number of unemployed people. Okay? Population from rural areas migrated to the cities to live in overcrowded slums. Small producers in towns were often faced with stiff competition from imports of cheap machine-made goods from England, where industrialization was more advanced than on the continent. अब आप समझिए कि population increase हो रही थी, population rural areas से urban areas की ओर shift हो रही थी, तो अर्बन एरियाज में भी बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा था. सो कंटिन्यूसली पॉपुलेशन इंक्रीज होने से रोजगार पर, एम्प्लॉयमेंट पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ने लगा, एंड सो मेनी पीपल गॉट अनएम्प्लॉयड बिकॉज ऑफ द इंडस्ट्रियलाइजेशन. इंडस्ट्रियलाइजेशन वॉज बिगन इन ब्रिटेन इन द टाइम ऑफ 18th सेंचुरी. सो द रेडीमेड मटेरियल वॉज कमिंग फ्रॉम ब्रिटेन टू अदर यूरोपियन कंट्रीज. सो पीपल वेयर गिविंग द प्रेफरेंस टू दोज रेडीमेड मटेरियल्स. तो इससे बहुत सारे हैंडलूम वर्कर्स का और ऐसे लोग जो घरों में काम करते थे, उन सब का एम्प्लॉयमेंट छिन गया. ये देखिए लिखा हुआ है, दिस वॉज स्पेशली सो इन टेक्सटाइल प्रोडक्शन विच वॉज कैरीड आउट मेनली इन होम्स और स्मॉल वर्कशॉप एंड वॉज ओनली पार्टली मैकेनाइज इन दोज रीजन्स ऑफ यूरोप वेयर द एरिस्टोक्रेसी स्टिल एंजॉयड प्रॉपर पावर. पीसेंट्स स्ट्रगल अंडर द बर्डन ऑफ फ्यूडल ड्यूज एंड ऑब्लिगेशन. सो बिकॉज ऑफ द मैकेनाइज थिंग्स, बिकॉज ऑफ द रेडीमेड थिंग्स, द स्मॉल वर्कर्स, द स्मॉल पीपल हु वेयर डूइंग द वर्क फ्रॉम देयर होम, दे लॉस्ट देयर एम्प्लॉयमेंट. थर्ड रीजन विच गेव द राइज इन द पीपल्स रिवोल्ट, द राइज ऑफ फूड प्राइजेस. The rise of food prices or a year of bad harvest led to widespread pauperism in town and country. Continuously खाने के दामों में बढ़ोतरी होना और फसलों के ख़राब हो जाने से और ज़्यादा महंगाई के बढ़ने से लोगों में विद्रोह की भावना जन्मी. तो पॉपुलेशन के बढ़ने से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा, और बैड हार्वेस्ट के होने से कंटिन्यूस फूड प्राइजेस भी यूरोपियन सिटीज़ में बढ़ने लगे. द ईयर 1848 was one such year. Food shortages and widespread unemployment brought the population of Paris out on the roads. Barricades were erected and Louis Philippe was forced to flee. Louis Philippe के बारे में मैंने बताया था आपको. Louis Philippe became the head of the France in 1830. Okay. So when the people have so much anger against the Louis Philippe, they also eroded him because of the increasing unemployment and the increase in the food prices. A national assembly proclaimed a republic, granted suffrage to all adult males above 21 and guaranteed the right to work. National workshops to provide employment were set up. Okay, so ab national assembly, जो वहाँ की पार्लियामेंट आप कह सकते हैं, उसने सभी लोगों को, सभी ऑल एडल्ट्स मेल को जो 21 इयर्स के अबव थे, उनको वोटिंग राइट्स दे दिया और उनको गारंटी दी राइट टू वर्क की, जो पहले
लुई फिलिप के रूल में नहीं थी। इस तरीके से फ्रांस में फिर से एक बार क्रांति हुई। फ्रांस में क्रांतियों का दौर कंटिन्यू चला है 1789 में, फिर 1830 में और अब 1848 में। दे हैव गिवन वन मोर एग्जाम्पल ऑफ द वीवर्स इन सिलेसिया। ओके, इन सिलेसिया द वीवर्स वेयर गेटिंग द रॉ मटेरियल एंड फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टर्स। ये लिखा हुआ देखिएगा, अर्ली इन 1845 वीवर्स इन सिलेसिया हैड अ रिवोल्ट अगेंस्ट कॉन्ट्रैक्टर्स हु सप्लाइड देम रॉ मटेरियल एंड गेव देम ऑर्डर्स फॉर फिनिश्ड टेक्सटाइल्स बट ड्रेस्टिकली रिड्यूस देयर पेमेंट्स। देखिए आप, सिलेसिया में क्या हुआ कि जो वीवर्स थे दे वेयर गेटिंग द रॉ मटेरियल्स फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टर साइड एंड दे वेयर गिविंग देम फिनिश टेक्सटाइल्स बट जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे उन्होंने उनकी पेमेंट देना कंटिन्यूसली कम कर दिया था। सो द कंडीशन ऑफ वर्कर्स वी आर डिस्क्राइब बाय अ जर्नलिस्ट विलहेम वोफ इन दीज लाइन्स। उसने यही बताया है कि इस कारण से वीवर्स ने भी रिवोल्ट करना स्टार्ट कर दिया, एक और नया ग्रुप जुड़ गया पीसेंट्स के साथ, कॉमन पीपल के साथ, पुअर्स के साथ, वीवर्स का, हु वी आर नॉट गेटिंग देयर पेमेंट्स फॉर देयर फिनिश्ड प्रोडक्ट्स फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टर्स। अब इसका फ़ायदा मिला लिबरल्स को इन 1848 द रिवोल्यूशन ऑफ द लिबरल्स। लिबरल्स के बारे में आपको बताया था मैंने, द न्यू मिडिल क्लास इन विच द डॉक्टर्स द टीचर्स द लॉयर्स जो सब शामिल थे इसमें उनको सपोर्ट मिला। ऑल दीज पीपल का पैरेलल टू द रिवोल्ट्स ऑफ द पुअर अनएम्प्लॉयड एंड स्टार्विंग पीसेंट एंड वर्कर्स इन मैनी यूरोपियन कंट्रीज इन द ईयर 1848 अ रिवोल्यूशन लेड बाय द एजुकेटेड मिडिल क्लासेस वॉज अंडर वे। ओके, दे ऑल्सो गॉट द सपोर्ट ऑफ ऑल दीज पीपल। पुअर परेशान थे, कंटिन्यूसली वो अनएम्प्लॉयड हो रहे थे, फूड प्राइजेस के दाम लगातार बढ़ रहे थे, फूड प्राइजेस बढ़ रहे थे, पीसेंट्स अलग से परेशान थे बिकॉज उनकी हार्वेस्ट ख़राब हो जाती थी बिकॉज ऑफ द बैड वेदर, वर्कर्स अलग प्रॉब्लम में थे बिकॉज कॉन्ट्रैक्टर्स वे आर नॉट पेइंग देम देयर मनी। सो ऑल दीज थिंग्स प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू ज्वाइन द न्यू मिडिल क्लासेस एंड टू डू अ रिवोल्ट अगेंस्ट द रूलिंग क्लास। इवेंट्स ऑफ फेब 1848 इन फ्रांस हैड ब्रॉट अबाउट द एबडिक्शन ऑफ द मोनार्क एंड अ रिपब्लिक बेस्ड ऑन यूनिवर्सल मेल सफरेज हैड बीन प्रोक्लेम्ड। अब आप देखिए, ये सारी फोर्सेस ने मिलकर के पुअर अनएम्प्लॉयड पीसेंट वर्कर एंड न्यू मिडिल क्लास जिसमें डॉक्टर्स टीचर्स सब शामिल थे, दे डिड अ रिवोल्ट और लिटरली फ्रांस क्या बन गया, रिपब्लिक बन गया और सभी मेल्स को सफरेज मींस वोटिंग राइट्स मिल गया। इन अदर पार्ट्स ऑफ द यूरोप वेयर इंडिपेंडेंट नेशंस स्टेट्स डिड नॉट येट एग्जिस्ट सच एज जर्मनी इटली पोलैंड द एस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर मैन एंड वुमेन ऑफ द लिबरल मिडिल क्लास कम्बाइंड देयर डिमांड्स फॉर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म विद नेशनल यूनिफिकेशन। अब इसका इम्पैक्ट अदर यूरोपियन कंट्रीज पर भी पड़ा जहाँ पर अभी तक क्रांति की शुरुआत नहीं हुई थी, जैसे जर्मनी इटली पोलैंड। ठीक है, द पीपल ऑफ दीज कंट्रीज आल्सो स्टार्टेड टू रेज द डिमांड फॉर द वोटिंग राइट्स। मैंने आपको कल भी बताया था कि ड्यूक मेटरनिक हु वाज द चांसलर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सेड दैट व्हेन फ्रांस स्नीजेस द रेस्ट ऑफ यूरोप कैचेस कोल्ड। मींस जब फ्रांस को छींक आती है तो पूरे यूरोप को सर्दी लग जाती है। तो एक बार फिर से हुआ कि फ्रांस में 1848 में क्रांति हुई पुअर पीसेंट और न्यू मिडिल क्लास के द्वारा। तो जैसे ही फ्रांस की क्रांति सफल हुई वैसे ही इसका इम्पैक्ट अदर यूरोपियन कंट्रीज जर्मनी इटली पोलैंड पर पड़ा और नाउ द पीपल ऑफ दीज कंट्रीज आल्सो स्टार्टेड टू रेज देयर डिमांड फॉर मेकिंग अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द कंट्रीज यूनिफिकेशन एंड फॉर देयर वोटिंग राइट्स। They took advantage of the growing popular unrest to push their demands for the creation of a nation state on parliamentary principles, a constitution, freedom of the press and freedom of association. Okay, in all these countries people started to demand
for all these rights, like making a constitution, freedom of the press means censorship khatam kar di jaye, press ko, media ko puri tarike se freedom di jaye taki log apni awaaz utha sake, apni baatein keh sake, of freedom of association means log ikhatta ho sake, association bana sake kisi bhi aisi baat ke virudh jo janta ke hit mein na ho. Iska pehla asar pada Germany mein. In the German regions, a large number of political associations whose members were middle class professionals, businessmen and prosperous artisans came together in the city of Frankfurt and decided to vote for an all-German National Assembly. Okay, so in Germany, the new middle class people, I told you earlier, the professional businessmen and artisans, they came together in the city of Frankfurt. Sab Frankfurt mein ikhatta hue और उन्होंने एक ऑल जर्मन नेशनल असेंबली, एक यूनिफाइड नेशनल जर्मन नेशनल असेंबली को बनाने के लिए वोटिंग की, लोगों को इकट्ठा किया. ठीक है, ऑन 18 मई 1848 831 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स मार्च इन अ फेस्टिव प्रोसेशन टू टेक देयर प्लेसेस इन द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट कन्वेड इन द चर्च ऑफ सेंट पॉल. अब समझिएगा, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट के ऊपर एक शॉर्ट नोट लिखने के लिए एक्सरसाइज में दिया हुआ है. फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट जो कहाँ बुलाई गई थी, सेंट पॉल चर्च में, मींस सेंट पॉल चर्च में ये पार्लियामेंट की मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें टोटल कितने लोग थे, 831 इलेक्टेड लोग थे. ये 831 कौन लोग थे, हु वेयर द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द डिफरेंट पीपल लाइक प्रोफेशनल्स, लाइक बिजनेसमैन, द पुअर, पीसेंट्स, सब लोगों का रिप्रेजेंटेशन ये 831 लोग कर रहे थे. सो दीज पीपल ड्राफ्टेड अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर अ जर्मन नेशन टू बी हेडेड बाय अ मोनार्की सब्जेक्ट टू अ पार्लियामेंट. ओके, दे मेड अ ड्राफ्ट फॉर अ कॉन्स्टिट्यूशन दैट वेयर द पार्लियामेंट विल हैव द अपर हैंड एंड द मोनार्की विल डू द वर्क अंडर द पार्लियामेंट. वैन दे गेव दिस ऑफर, दिस प्रपोजल टू द क्राउन ऑफ दैट टाइम फ्रेडरिक विलियम फोर्थ किंग ऑफ प्रशा. जो प्रशा उस समय जर्मनी का सबसे बड़ा पार्ट था और प्रशा को मेनली जर्मनी के नाम से ही जाना जाता है, तो वो फ्रेडरिक विलियम फोर्थ उस समय वहाँ के राजा थे जर्मनी के, आप समझ लीजिए. उन्होंने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया. किस प्रपोजल को, दैट नाउ हिज पावर विल अंडर द पार्लियामेंट. उन्होंने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया, उन्होंने इस बात को नहीं माना. एंड ज्वाइन अदर मोनार्क्स टू अपोज द इलेक्टेड असेंबली. बल्कि उन्होंने अदर मोनार्क्स, जो अदर राजा थे, अदर किंग्स थे यूरोपियन कंट्रीज़ की, उनका साथ अपना लिया ताकि इन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को, इस मिडिल क्लास को, पुअर्स को, पीसेंट्स को दबाया जा सके. वाइल द पोजिशन ऑफ द एरिस्टोक्रेसी एंड मिलिट्री बिकेम स्ट्रॉन्गर, द सोशल बेसिस ऑफ पार्लियामेंट इरोडेड. देखिए, अब मोनार्क को किसका साथ मिला, एरिस्टोक्रेटिक पीपल का, मींस द पीपल हु वेयर हैविंग द लार्जर पार्ट ऑफ लैंड, द वेल्दी पीपल, द वेल्दीएस्ट पीपल ऑफ द सोसाइटी ऑफ दैट टाइम इन जर्मनी, उनका साथ मिला. मिलिट्री का साथ मिला क्योंकि मिलिट्री अंडर में ही थी राजा के. उन्होंने इन सारे लोगों की डिमांड्स को क्या कर दिया, दबा दिया. ये लिखा हुआ है, इन द एंड ट्रूप्स वेयर कॉल्ड इन एंड द असेंबली वॉज फोर्स टू डिसबैंड. ओके, सो किंग फ्रेडरिक विलियम फोर्थ टुक द हेल्प ऑफ एरिस्टोक्रेटिक पीपल, द मिलिट्री एंड द अदर मोनार्क्स ऑफ द यूरोपियन कंट्रीज एंड ही फोर्स टू डिसबैंड, टू डिजॉल्व द यूनिटी ऑफ दीज इलेक्टेड पीपल्स. तो ये जो लोग फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट में लोग इकट्ठा हुए थे, एक कॉन्स्टिट्यूशन जिन्होंने उन्होंने एक ड्राफ्ट बनाया था, उन सारी मांगों को फ्रेडरिक विलियम फोर्थ ने दबा दिया और पूरी पावर अपने हाथ में ही रखे रहने दी. ओके, आई होप ये बातें आपको समझ में आ गई होगी. नेक्स्ट टॉपिक वी विल डिस्कस टुमारो. थैंक यू.